مالکن مل خالق کائنات پر پروردگار عالم تصدق کے جہاں درما شبیر البرکت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے روم زمین پہ جشن امیر المومنین بنانے والے موالیہ نے حیدر کرار کو اتحاد و اتفاق سے امام زمان کے منتظرین میں شمار فرمایا. خالق کونین گنہگار ہے خطا کار ہے, اس مقدس جشن کا صدقہ ذکر کا صدقہ ہم سب کے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ معاف فرما, خصوصاً وہ گناہ معاف فرما جو امام تک پہنچنے میں رکاوٹ ہے. خالق عرض و سماع صدیاں ہو گئی ہمیں منواتے منواتے, میرا علی ایسا میرا علی ایسا میرا علی ایسا, اس جشن کا صدقہ ہمارے کرداروں کو بلند فرما. دنیا ہمیں دیکھ کے کہے اگر یہ علی کے نوکر ہیں تو ان کا علی کیسا ہوگا. خالق عدل و سما مہربانی فاضل, خالق عدل و سما مالک کون مکان, اس مقدس جشن کا صدقہ جو بے اولاد ہیں امام زمان کے لشکر کا سپاہی عطا فرما, جو بے گھر ہے ایسے گھر عطا فرما جس میں تیرے آنے والے شہزادے کی انتظار کا بنا ہے, جو مقروض ہے اس سردار کے صدقے ان کے قرض غیب سے ادا فرما. خالق کونین جو بے گناہ کہتی ہیں ذکر کا صدقہ ان کی قید سے رہائی فرما. ہم سب کے مولا سادات و مومنین جو دنیا سے جا چکے ہیں جہاں جہاں دفن ہیں, جب تیری حجت کا ظہور ہو قبروں سے کفن جھاڑتے ہوئے سب لشکر امام میں شامل ہو, مرد ناصر بن کے شامل ہو, مستورات کنیز بن کے شامل ہو. خالق کونین رحمت امام کو سوائے امام کے کسی کا محتاج نہ کرنا. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و اجل فرجا آل محمد. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یا امام المنتظر یا امام المنتظر یا امام المنتقم. نعرہ ولایت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی شفیع الانبیاء آلہ طیبین الطاہرین المعصومین, خصوصاً ناصر اللہ فی کل موجود ونور اللہ فی کل مشہود حجت اللہ الموجود رحمت دارین المحیط بالمشرقین والمغربین مدینۃ المسکلین سبز الاسرار الادیات نور الانوار الدریا معراج العقول موصل الاصول اب الوقت و مولا زمان شریک القرآن مظہر الایمان کامل الکفر و طغیان تحفی الذمہ و رضوان امامنا و امام الانس و الرجال صاحب الاسر و الامر زمان درود پڑے شہنشاہ کے اللہ مفتی صاحب کون سے ابھی نہیں سے فون پہ میری بات رہی تھی چلے ملوائیے گا جاتے ہوئے سادر پر آپ کی پٹی میں میرا آنا ایسے ہی ہے جیسے چراغ سے چراغ جلتا ہے. امر امام مرضی امام سے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. موقع ایسا مولا نے آپ سب کی زیارت کا دیا کہ جو جشن کبیر کا موقع تھا, میری کوشش ہے میں اپنے ذکر کے آغاز میں جس سردار کی امریت ہے ان کے کچھ القاب آپ کو سنا چاہوں. مہربانی اگر آپ تیار ہو تو میں پھر آغاز کرنے لگا ہوں. قدردان لوگ وہ بتایا مجھے اور شاہ جی نے فاضل پر نہیں پڑھیں گے, انشاءاللہ سارے طرفدار ہیں قدردان ہیں عرفان کے موتی, کوشش کریں گے آپ کی جھولیوں میں نچھاور کر کے جائیں گے. القاب امام زمان شروع کرنے لگا ہوں, زہر آل محمد, قائم آل محمد, منتقب آل محمد, وارث آل محمد, نور آل محمد, برکت آل محمد, مسرت آل محمد, عید آل محمد, تنویر آل محمد, توقیر آل محمد, تعبیر آل محمد, تصویر آل محمد. مہربانی بقیت الاولیاء بقیت الاوصیاء بقیت الانبیاء بقیت الائمہ بقیت اللہ فی الارض سنات المؤمنین
मेराज المؤمنین معز المؤمنین مذل الكافرین. शुक्र गुजार हूँ आपने खूबसूरत हौसला अफजाई की, इस्तकबाल किया, लेकिन मैं ये रोक के मुज़िल्लुल काफ़िरीन भी बताता जाऊँ, मुइज़्ज़ुल मोमिनीन भी बताता जाऊँ. ये वो अलकाब हैं जो हमारी दो किताबों में आज भी लिखे हैं. मुइज़्ज़ुल मोमिनीन का मतलब है जिस जिस तौर पर मोमिनों को तंग किया गया, जलील किया गया, मारा गया, घबराए नहीं, एक दिन इज्जत देने वाला आएगा. ये दुआओं में से लिया लकब जो मैं आपको दे के तशरीह करना चाहता हूँ. रजब आने वाली है, मेराज सुनोगे, जरूर कोई ना कोई पढ़ने वाला इस पे गुफ्तगू कर जाएगा. यही कहेंगे ना सरकार ऊपर गए थे. मैं अपने अंदाज से मेराज का जुमला दे जाऊँ. मेराज से पहले तेरा मेरा नबी अपनी जाती जागीर यानी आशिक पर अल्लाह से मुलाकात के लिए जाए, उसे मोहम्मद की मेराज कहते हैं. चौथा मोहम्मद प्यासों को ज़ियारत करवाए, उसे मोमिनों की मेराज कहते हैं. बहुत शुक्रिया. वाह भाई भाई, क्या बात है. चौथा मोहम्मद मेहरबानी मेहरबानी कदरदान, चौथा मोहम्मद कट्ठे बोलके मोमिनों को दीदार करवाए. इंशाअल्लाह आपकी इस महबूबा की कसम, एक दिन ऐसा होगा, एक दिन 14 इकट्ठे होंगे. ये जो होगा है ना, ये बहुत बड़ी उम्मीद है. इसको कहते हैं मुस्तकबिल. हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, यानी मैं दो तीन जुमले अर्ज करता जाऊँ ताकि इन तक पे हम पहुँच जाए. अभी सरकार अलकाबीन के खिदमत में पेश करूँगा. बस मुस्कुराते चेहरों से सुनो, जश्न का मौका है, खुशी का मौका है. घबरा के ना सुनो, नई बातें जरूर होगी, क्योंकि बात कम हुई है उस बात पे जो असल में बात है. शाबाश, आप खुद गवाही दोगे मैं बात करने लगा हूँ. हम बचपन से ये जमानी आज अपनी गोदों में लेके बैठी, हम भी इन्हीं की गोदों में आया करते थे, छोटे छोटे हुआ करते थे, ये लेके आती थी. हमें बचपन में सुनाया जाता था, सिफीन हुई थी, खैबर हुई थी, अली ने दरवाजा उंगली के इशारे से फेंका था. बचपन में सुन रहे हैं ना, ये खंदक हुई थी, अच्छा फिर अरबला हुई थी, बचपन से सुन रहे हैं. ये वो चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए क्या हुआ था. लेकिन इससे ज्यादा जरूरी है ये पता होना चाहिए अब क्या होगा. अब क्या होगा. देखो माशाल्लाह सरकार का सदका सुबह नाश्ता करके बैठे हो, ये तुम्हारा माजी है. कोशिश करें जो आने वाले हैं जाना जगह मिले तस्वीर रखिएगा. मेरा जन्म मोमिनीन, मैं बात मुकम्मल करूं शायद फिर जैसे भी चलो इसको थोड़ा सुना जाए. इस मुकद्दस मेंबर का वारिस, इस जिक्र का वारिस, अलम का वारिस, झूले का वारिस, ताजिए का वारिस, जुल्दनहों का वारिस. आप घबरा गए हो, बड़ी दुनिया जिनकी औलाद नहीं है एक एक के पीछे भागते हैं. दुआ करना अल्लाह वारिस दे ताकि हम जाए तो पीछे कोई हो. कितना जरूरी है, आप और मैं वारिस के पीछे भागते हैं, अल्लाह करे हमें वारिस मिल जाए. तेरा क्या ख्याल है, अल्लाह ने काफा बना के बगैर वारिस के छोड़ दिया. मेरे टाइम जितना हो मुझे बता दीजिएगा.
उतनी देर पढ़ दो, फिर ये काम पढ़ने वाले को परेशान। अच्छा चले बिस्मिल्लाह, वो तो मुतवज्जे रहिएगा, फिर आपके गाँव के सारे हम वापस लौट जाएंगे। इरफान के बहुत ही संभालने की कोशिश। अभी आपने दरूद पढ़ा है माशाल्लाह, सब ने मिलकर पढ़ा है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाल मोहम्मद, बहुत अच्छा किया, पढ़ते रहा करो। लेकिन आज मैं तुम्हें वो दरूद बता जाऊँ जो तुम्हारी किताब हदीयत उशिया में लिखा है। मोमिन जो हो, मोमिन मोमिन को तोहफा देता है, जरूरी नहीं ये तोहफा हो। मासूम का फरमान लिखा है हमारे फर्जंद के गैबत के दौर में जो इस तरह दरूद पढ़ेगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाल मोहम्मद वाजिल फाजहुम, मैं अल्लाह उस बंदे को मौत नहीं देगा जब तक महदी को देख ना ले। मुराद का की मौत है।
समंदर को कोजे में बंद किया, अली के अलावा जिससे भी मोहब्बत हो वो पुत है। कोई बंदा कहेगा सैयद इतनी दूर से आया, पैसे नहीं लेता, तेरी अपनी तबीयत की तरफ हम इलाज है, हम अपनी औलाद से मोहब्बत ना करें, मिंबर पे बताने आया हूँ अली के अलावा जिससे भी मोहब्बत हो वो पुत है। फिर क्या करें, बच्चों को घर से निकाल दे, नहीं अली वो है जो पहले से है, जो बाद में मिले हो अमानत होती है। और शुक्रिया मेहरबानिया कड़वी बातें मुश्किल बातें फाजल पर सलाम है आपको। पहला पहला प्रोग्राम में मैंने कहा पता नहीं बंदे घबरा ना जाए, तलब घर बैठे हो बाबा जी मैं फिर पढ़ूंगा, फिर पढ़ूंगा, लेकिन मेरा दिल चाहे मैं चार में से और पढ़ता जाऊँ। जश्न मेरे अमीर काश का वो तूफान वो जहाँ भर में उठा सकता है, तूफान वो जहाँ भर में उठा सकता है, टुकड़ों में अदू को गिरा सकता है, बस संता हैदर वही कहलाएगा लोगों जो नफ्स के हैदर को गिरा सकता है। हमने समझा ये पोते हैं जो मूर्तियों के बने हैं, अली के अलावा जिससे भी मोहब्बत हो वो पोते हैं। इसका कतरा मतलब ये नहीं हुसैन भी तो हैं, हसन भी नहीं हैं, काजिम भी हैं, कायम भी हैं, अली के अलावा बुखारी साहब कहकर जिससे मोहब्बत हो ये सब अली हैं, ये सब मोहम्मद हैं। दौर दौर की बात है, थोड़ा सा मुस्बत होकर सोचा करो हर बात को, एक तो नेगेटिव सोचोगे हकीकत से दूर हो जाओगे, मुस्बत होकर सोचा करो। इसलिए आजकल अमीर मोमिनीन जिस वक्त दुनिया में तशरीफ लाए, काबे में आए, मैं इनके दुनिया में आने के अंदाज में बात नहीं करता, मेरी जरूरत ही नहीं, मुझे हुक्म है मानने का, जानने का नहीं। अपने जुमले इधर उधर देख के गौरी ने फरमाया, मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ, मैं इनके तशरीफ फरमा हो जाए मैं फिर बात करता हूँ। चुप करो, मैं कोई बात नहीं, जश्न का मौका है, कोई घबराहट नहीं, हमारे अपने हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे जवान हैं, तशरीफ ले आए, मैं बिल्कुल इन चीजों से नहीं घबराता। अली करीना जी इच्छा बाबा जी अब आपने बरकत की बात की, मैं बरकत पे चल पड़ूंगा, खुदा की कसम हमारे दिन में अली हो, हम हैं बरकत में। बरकत ये दुनिया का मिजाज है, जिसके पास पैसा हो वो अमीर है, नहीं जिसके पास अमीर और मोमिनीन हो वो अमीर होता है। तबीयत घबरा तो नहीं गई, माशाल्लाह। देखिए मैं वो
घूमते घूमते फिर उसी बात पे आने की कोशिश करता हूँ। बुजुर्ग इशारा फरमाते हैं, मैं इनके कहने पे बार बार अर्ज करूँगा, सारी रात भी लग जाए मैं इनके कहने पे पढ़ता रहूँगा, ये मेरे लिए काबिल एहतराम है, आपको भी दस दे रहा हूँ, कोशिश करो बुजुर्गों का एहतराम करो। इसलिए हमने भी इस लेवल पे आना है, जैसा करोगे शाबाश उम्मीद है सब। बच्चों को तो खास तौर पे ना डांटा करो ना मारा करो, क्यों? क्योंकि इस्लाम की चलती फिरती तस्वीर है, चलती फिरती तस्वीर है, यकीन जानिए ये बच्चों से पर्दा नहीं करती, इस्लाम से पर्दा ही नहीं होता। क्यों? बच्चा जब कहीं देखता है मां समझ के देखता है। सरकार के तशरीफ लाने की बात कर रहा था, बाबा जी अमीर वही होता है जिसके दिल में अमीर होता है। लोगों ने यही क्राइटेरिया बनाया, जिसके पास पैसा है वो अमीर है। देखो अगर अमीर और गरीब में फर्क होता कब्रिस्तान अलहदा बनते, वो अमीर का कब्रिस्तान वो गरीब का कब्रिस्तान, सब इकट्ठे सोते हैं। क्यों? मसला ये नहीं था, पैसा हमारा और गुरबत की दलील नहीं था, हमने बना दिया बस। इस जश्न में ये तोहफा है, कभी भी ना। अच्छा चलिए मैं अभी राजनपुर कह रहा हूँ, मेरे दिल है मैं फाजिलपुर भी इनको तोहफा दे जाऊँ। मैं बाबा जी एक दफ़ा गया, किसी के खत्म का प्रोग्राम था, मैंने नकल के सही लाइन दुआ भी कर दे क्या नाम भी दे जाओ, चला गया तो दुनिया से बंदा चला गया था। मैं ठीक साल डेढ़ साल दोबारा वहाँ गया, मुझे वो जवान मिला जिसके बाद इनका खत्म में पढ़ने गया था, जिक्र के लिए गया था, खत्म तो बैठे हुए बाकी पढ़ते हैं, मेरी कोशिश होती है मैं पैगाम दे जाऊँ। मैं तो बाहर गया तो मुझे वो जवान मिला, मैंने कहा सुना बेटा कैसी गुजर रही है? कहने लगा सैयद ना पूछे आप, क्या हुआ? कहने लगा सैयद जिन का पढ़ने आए हो ना, दुआ करने के लिए आए हो, जिक्र पढ़ने आए हो, उसका बाप इतनी कनाल जमीन छोड़ गया, दो गाड़ियाँ थी, इतना पैसा था, मेरा बाप तो छोड़ के कुछ नहीं गया, मेरे हाथों को देखे छाने पड़ के मेहनत करते करते उसका बाप भी क्यों छोड़ गया। मैंने कहा बेटा आज बाप का शिकवा किया है, आइंदा ना करना, कुछ ना देना, अभी तो दे गया है ना। कुछ ना देता अभी तो देखा है ना। लो जी अमीरुल मोमिनीन जब दुनिया में तशरीफ लाए, मुस्तकबिल में जैसा कि बता के जाना है उनको बड़ा जरूरी है, जहाँ से मैंने बात शुरू की थी, तशरीफ लाए मैंने बड़ी किताबें छानी, फिर मैंने जमीन पे तोला। मैं पढ़ने से पहले सभी जमीन पे तोलता हूँ, इसलिए तो कोई बात हो सकता है किसी के जहन के हिसाब से हमारे सामने आ जाए, जमीन पे भी तो तोले ना, क्योंकि कहते नहीं जमीन की आवाज इमाम वक्त की आवाज होती है। आपको नहीं आती? आती होगी, गौर फरमाना, आप गुजर रहे होंगे ना, आपके साथ कोई नहीं होगा, लेकिन रिमेम्बर ये तजर्बा करके जवान देखे, गुजर रहे होंगे इनके साथ कोई नहीं होगा, कोई मजदूर आ जाएगी ये देखेंगे फौरन अंदर से आवाज आएगी, ना देख मैं देख रहा हूँ, तजर्बा करके देखना। जमीन की आवाज कभी जमीन पर मौका मिला इस पेशा जी गुफ्तगु करूंगा, मुझे हुक्म कीजिएगा, जमीन आवाज देखे कहते ना दे, नफ्स इतना ताकतवर है कहते कोई बात नहीं देख ले, कोई बात नहीं खैर है माफी मांग लूंगा। जमीन कहते हैं हो सकता है माफी का टाइम ही ना मिले, जमीन की जंग जाती जारी रहती है नफ्स के साथ, लेकिन क्या करे जमीन बेचारा दब जाता है मरता नहीं। कोशिश होती है मजालिस की जिक्र की इबादत की, किसी तरह मखलूक का नफ्स बच जाए। अमीरुल मोमिनीन बस इशारा था, सोचना कल कल परसों दसवें पर गुफ्तगू करते रहना, कोशिश करना यहाँ तशरीफ में आए, मैंने किताबों में उन शरीफ पढ़ा, बुत काबे में नहीं थे, ये किसी ने खामखियाने में लिखा है कि अमीर मोमिनीन जब आए तो काबे में बुत थे, नहीं थे काबे थे। अली के आने की दलील यही है, जहां अली आता है वहां बुत नहीं होते। मैं
मनमानी बात कर गया, बहुत सारे इशारे दे गया। अब आपकी मर्जी जिस अंदाज से बोला, आली आता है वहां पुत्र नहीं होते। इसलिए फर्ज करो जो शख्स कल्ब को काबा करार देता है, इसमें उसको बिठाता है जिसके बिठाने के लिए उसने जगह बनाई थी। जो शख्स कल्ब को काबा करार देता है उसी में अल्लाह अली उतार देता है। दलील है बाबा जी अली के उतरने की, इस दिल में बैठने की कसम इस मुकद्दस जश्न की, जिसके दिल में मौला होता है वो बंदा ना किसी की गीबत करता है, ना किसी का गिला करता है, ना किसी को बुरा बना। नहीं चाहिए मुझे नारा, सिर्फ तवज्जो चाहिए थी, मुश्किल जुमला कह गया। मौला का बैठना दलील है, वो बंदा किसी के ऊपर कोई बात ही नहीं करता। क्यों? वो अमीर है, उसके पास पहले ही अमीर बैठा। ये हमारी कोताही है, हम गीबत भी लुपटाएं जाए। वो क्या खा रहे, वो क्या पी रहे, वो क्या पहन रहे, वो कहां जा रहे, वो क्यों जा रहे, ये हमारे टॉपिक ही नहीं। हमारा टॉपिक ये है, मैं क्या कर रहा हूं, मैंने अब तक क्या किया। मैं जो कहता रहा मेरा मौला, मेरा मौला, कभी मौला ने भी कहा मेरा नौकर, मेरा नासिर, मेरा मेरी उन्होंने तारीफ कर दी, मेरी उन्होंने तारीफ कर दी, मेरी उन्होंने तारीफ कर दी। मैंने समझा ओहो मेरी जैसा है ही कोई नहीं। नहीं, मुझे इस काम की यादी से निकलना है, मुझे अपने दिल की आंखें खुलवानी है और अली औलाद अली को बिठाना है। मेरा मिजाज बदल जाएगा, जब मेरा मिजाज बदलेगा लोग कहेंगे ये है अली का नौकर। पहला वो फतवा जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, लो जी अमीरुल मोमिनीन तशरीफ ले गया है, मैं जश्न सुना के एक दुआ दे के इजाजत ले जाऊंगा। मैं काफी पढ़ गया, सरकार तशरीफ लेके आए, ज़ईफ से ज़ईफ किताब भी जितनी अब तक मेरी तहकीक में आई, कोई अहले इल्म तशरीफ फरमा है तो तस्दीक फरमाएंगे, किसी किताब में नहीं लिखा कि अली की माँ अली की तैयारी करके काबे गई थी। आज देखिए किसी बच्चे ने तशरीफ लाना हो आना हो, माँ पहले से तैयारी करती है, कदेले सीती है, तकिए सीती है, कपड़े सीती है, पहले से तैयारी करती है बच्चे ने आना है। सही से सही किताब में भी कहीं नहीं मिला कि अली की माँ तैयारी करके गई, मगर ये जरूर मिला है जब बहर आई थी अली बालिबास था। बहुत शुक्रिया मेहरबानी करो। मैं फिर कह रहा हूं, मेरे जैसा बंदा हक नहीं रखता कि इनको जाने ये कौन है। मुझे इतना हुक्म है मैं मानूं ये कौन है, बस जानने का हुक्म नहीं, ना हम जान सकते हैं, मानने का हुक्म है। जो मान गया उसे मोमिन कहते हैं, जो मोमिन होता है उसी को तो मौला अमीरुल मोमिनीन होता है। जी मेरा दिल है शादी, मैंने जो राजनपुर बात करनी थी वो नहीं उस वक्त सामने, लेकिन उसका दूसरा मतलब वही था जो मैं करके आया हूँ, फाजिलपुर को तोहफा देने लगा हूँ। सरकार ने मोमिनों के अमीर ने, मुत्तकियों के इमाम ने बंदे के सवाल करने पर मुत्तकी की तारीफ की, दो जुमले तारीफ के देने लगा। बड़ी लंबी तारीफ है, जिसने पूछा था अमीर मोमिनीन इमाम मुत्तकीन, मौला मुत्तकी कौन होता है। खुतबा अली से सुनने के बाद बंदा मर गया। आ जाओ जी, जी भाई हम चाहिए पूछ लीजिए पानी से टाइम, बाद में आपको शिकवा ना करें, ये बहुत बढ़ गया। पढ़ो भाई पढ़ो पढ़ो, माशाल्लाह माशाल्लाह। कोई बात नहीं, चाहने वाले तवज्जो कीजिएगा जी, मैं क्या आपके खिदमत में गुजारिश करना था। बेटा ना जाना ना लगा, बस अब मैं बस जल्दी जल्दी मुकम्मल करने लगा हूँ। क्या खिदमत में गुजारिश करने लगा था, तुम याद है? सलाम शुक्रिया हजूर, शुक्र गुजार था मैं हमारी, कितना हमातन गोश होके समाज फरमा रहे हैं। मुत्तकी कौन होता है, जिसने पूछा और अली ने बताया, बंदा सुन के मर गया।
لو جی تیری یاد ہی فرماتے ہیں میں ہوں امیر المومنین میں ہوں امام المتقی. سرکار وہ کون ہوتا ہے جو مومن اور متقی ہوتا ہے؟ سرکار فرماتے سن میرا متقی وہ ہوتا ہے جو جنت کے پیچھے نہیں بھاگتا جنت اس کے پیچھے بھاگتی ہے. امیر کائنات کا ایک جملہ اور ایک دعا دے کے اجازت چاہوں گا. لو جی سرکار امیر المومنین امام المتقین آپ نے فرمایا متقی وہ ہے جو جنت کے پیچھے نہ بھاگتا ہو جنت اس کے پیچھے بھاگتی ہو. مولا کوئی اور تعریف؟ سرکار فرماتے میرا متقی وہ ہے لیکن بمبے پر مطلب دکھے گا میرا متقی وہ ہے میرا متقی وہ ہے جو لوگوں کے عیب دیکھ کے پردہ رکھے. اللہ اکبر اللہ اکبر. مہربانی حضور ہماری کوشش ہوتی ہے کسی کا عیب دیکھے وائرل کر دیں پوری دنیا میں ڈھنڈورا پھیر دے کے یہ کر رہا تھا یہ کر رہا تھا. نہیں فرماتے متقی وہ ہوتا ہے جو عیب دیکھ کے پردہ رکھے. ہے ہمارے اندر ہمت؟ متقی کی تعریف امام المتقین نے بتائی. لو جی امیر کائنات دنیا میں تشریف لے آئے سن بیٹھے ہو آتے ہی پہنا رخ انور رسول پہ نگاہ کر کے لبیک یا رسول اللہ کہا. محدث بحری ذکر ہے لبیک یا رسول اللہ پھر تورات زبور انجیل قرآن سن بیٹھے ہو. میں اس پہ گفتگو نہیں کرتا. لو جی ایک اہم نقطے پہ آپ کی توجہ مبذول کرا کے اجازت چاہوں گا. آپ کے علاقے میں رواج ہے کہیں کوئی بچہ پیدا ہو مانگنے والے دروازے پہ پہنچ جائیں جن کو ہم بھکاری کہتے ہیں. منگنے جو مانگنے والے ہیں دروازے پہ پہنچ جائیں بچے کا صدقہ چاہیے. پانچ سال بعد دس سال بعد پتہ چلا تیرے گھر بچہ آیا بچے کا صدقہ دے. وہ ہے رواج ہے. کون آتا ہے دروازے پہ؟ بھائی کہہ رہے ہیں بیکاری وہ کہتے سوالی. بالکل ٹھیک فرمائی. عید تو آ رہی میرے کان میں فقیر اس جشن کی قسم فقیر نہیں آتا. کیوں؟ اصل بخاری پیغام دے کے جا رہے ہیں بیکاری اور فقیر میں بڑا فرق ہے. بیکاری وہ ہے جو در در سے مانگے فقیر وہ ہے جو ایک در کا ہوتا ہے. خوشی اتنی ہوتی ہے دس سال بعد پانچ سال بعد دو سال بعد جب پہلا پہلا بچہ مل جائے خوشی اتنی ہوتی ہے گھر جا کے کہتے جو ہے اس کو دے دو بچے کا صدقہ. یہ مثال دینی تھی. جشن علی کا موقع ہے اگر فاضل وہاں تیار ہو سمجھانے کی خاطر مثال دی ہے آؤ اللہ سے علی کے آنے کا صدقہ مانگتے ہیں. بہت شکریہ. اللہ سے علی مہربانی. بس یہ مثال کے ذریعے سمجھانا چاہتا تھا آؤ اللہ سے علی کا صدقہ مانگتے ہیں. پروردگار خالق کائنات علی کا صدقہ چاہیے. اگر تو سارے ساتھ ہو تو مانگتا ہوں اگر نہیں ہو تو بس پھر اکیلا مان کے چلا جاتا ہوں. آپ سب کی طرف سے مانگو بسم اللہ شکر گزار ہوں. اچھا ایک یہاں بات کرنے سے پہلے ایک عرض کرتا جاؤں محترم آپ کو ایک تحفہ دے کے جائیں گے. لاہور والوں نے چھپوایا ہے بڑا قیمتی تحفہ ہے. ہماری دعاؤں کی کتابوں میں ساری دعائیں خوبصورت ہیں جتنی بھی ہیں مگر ایک سب دعاؤں میں خوبصورت ترین دعا ہے دعائے عہد. بڑی کمال دعا ہے. ساری دعائیں اچھی حدیث کے ساتھ دعائی کو میں جتنی بھی دعائیں سب کمال ہیں مگر سب سے کمال دعا ہے دعائے عہد. چھٹے امام نے تعلیم فرمائی. بادشاہ فرماتے ہیں جو شخص
मत या औरत रोजाना दुआए अहद की तिलावत करेगा या करेगी। हम वादा करते हैं मर भी गया उसकी कब्र पे मेरा पा भी आएगा। बेसमझना जरूरी था, बेसमझ आ जाती तो फिर नुकता भी समझ आ जाता। बहुत शुक्रिया, तर्जुमा जरूर पढ़ना, तर्जुमा पढ़ोगे तो मकसद का पता चलेगा। वो तोहफा उसका कोई हदिया नहीं, सैयद को पैसे पूछे नहीं, पैसे नहीं, उन्होंने खुद दिया, उन्होंने मुझे हुक्मन कहा है सैयद हमारी तरफ से मोमिनीन में पढ़ देना, सबके लिए बहुत है, मजमन तोड़ना, पढ़ने वाले तशरीफ करना है, ये सुनेंगे हम, देखे जाएंगे, आप इनसे दे दीजिएगा। दुआ है तोहफा है ये, जब वो आएगा कब्र पे ठोकर मारेगा, कहेगा उठ मैं आ गया, जहां से मैंने बात शुरू की थी वहीं समेटने लगा हूं। मैंने आपको बताया हम बचपन से माजी सुनते आ रहे हैं, कि मेंबर क्या हुआ था, सिफिन में, खैबर में, खंदक में, हमें ये भी सुनना है मगर इससे ज्यादा जरूरी है ये समझना है अब क्या होगा। ये जो अब क्या होगा है ना, इसको कहते हैं आसान अल्फाज में रजात। जितने बानियान तशरीफ फरमा हो सैयद एक मशवरा दे के जा रहे हैं, जिसको पढ़ो आपकी मर्जी बिस्मिल्लाह, उसको जब फोन करो ना उसको ये जरूर कहना रज्जत पे तैयारी करके आ, ये भी बता क्या हुआ था, ये भी बता हुर ने क्या किया था, मगर रज्जत भी बता, ये भी बता हम महदी के हुर कैसे बने। शाबाश शाबाश, मेहरबानी, बड़ा अहम टॉपिक है, छठे लाख वलायत का फरमान भी है जिसका रज्जत पे जब पीर नहीं वो हमारा शिया ही नहीं है। अब बंदे कहेंगे शादी एक और बहस छेड़ के मिंबर से चला गया, हम शिया नहीं, पीर जी जशन की कसम हम मुहिब हैं शिया नहीं, पर ये जशन ये जिक्र ये फिक्र इबादत हमें शिया बनाने की कोशिश करते हैं। ग्यारहवें दांत, मैंने इतना बड़ा दावा किया दलील देने लगा, ग्यारहवें दांत मिलाई का दौर है सरकार के सामने, तवील वाकया हुआ फादर पर, यह भी तोहफा है संभालिएगा, लेकिन मेंबर एक बहुत बड़ा तवील वाकया हुआ, वाकये के बाद सरकार पूछते हैं कैसा रहा, कहते सरकार आपका शिया जो हूं और मैं नहीं तो मुहिब है, तो शिया नहीं, मुहिब और होते हैं शिया और होते हैं, बुजुर्गों सरकार ने जो जवाब दिया वो कमाल है, लोहे दिल पर लिखना, मासूम फरमाते हैं मुहिब वो होता है जो हमसे मोहब्बत करे, शिया वो होता है जिसे हम मोहब्बत करते हैं। इंशाअल्लाह कब्र पे ठोकर मार के कहेंगे कौम बिइज़्निल्लाह अल्लाह के अम्र से खड़ा हो जा, खड़ी हो जा। लो जी वो मंजर मेरा दिल है, मैं जब दुआ वो सुनाने की वो एक जुमला सुनाऊंगा, अपने वक्त से पहले छोड़ दूंगा, वैसे तो खुला वक्त है, मैं शुक्र गुजार हूँ फादल को, ढेरों दुआएं दिल की मेरी आप सबके लिए है, जो बात अच्छी लगे कबूल कर लीजिएगा, जो ना लगे वो आपकी मर्जी है, आप जाने मौला जाने, मैं आप तक मैसेज देके जा रहा हूँ। लो जी तमाम आरफाना गुफ्तगु का नचोड़ देने लगा हूँ, सरकार साबर में आएंगे ठोकर मार देंगे उठ मैं आ गया, बंदा बंदी कफन झाड़ते हुए खड़े हुए, दाएं देखेंगे बाएं देखेंगे, सरकार फरमाएंगे क्या देखते हो मौला, वो हमारे अपने कहाँ है जो दफनाने आए थे, अपने कहाँ है, इतना मजमा था सारे अपने थे वो कहाँ है, उसका आगे फरमाएंगे तो भूल गया है, तो भूल गई है, कोई तेरा अपना नहीं, अपने होते तो तुझे मैयत ना कहते। मेहरबानी फादर को रिश्ता न छोड़ते, सासों की डोरी तक का रिश्ता था, सांस थे सबने का, बाप भी है बेटा भी है भाई भी है, सब ने सासों की डोरी के बाद का उठाओ मैयत, नहलाओ मैयत, दफनाओ मैयत,
सब रिश्ता तोड़ के चले गए, कोई तेरा अपना नहीं, कोई तेरा अपना होता यहाँ होता असल में तेरा अपना मैं हूं तो यहाँ। रोजी रली के आने की खुशी में सरता खुदा बंदे आलम पूरा फाजिलपुर मेरे साथ है, बाहर का भरा है, बेटियां भी हैं, भाई बुजुर्ग भी तशरीफ फरमा है, मां भी बैठी हैं। खुदा बंदे आलम हमें अली के आने का सदका चाहिए, शादी नहीं जाएंगे। आवाज आएगी क्या मांगता है, मुझ जैसा बंदा कहेगा कि दो चार दस बीस लाख मिल जाए। आवाज आएगी आने वाला अली भी दे और मांगे जाने वाला सदका भी दे। मैं शुक्रिया, मैं समझाने की खातिर ये आपके खिदमत में चंद गुजारिशात पेश करके बस इजाजत देने लगा हूँ। खुदा बंदे आलम चलो ऐसे नहीं मांगता, क्योंकि रह नहीं जाने, खत्म हो जाने फिर मांगूंगा। अली का सदका मुझे दो के लिए जमीन है, दस के लिए दे दे। अब आज आएगी आने वाला अली भी दे, जमीन तेरे काम आएगी, अल्लाह आएगी, मैं बच्चों को दे जाऊंगा। तेरा खा लेकू तेरे बच्चों का भी खा लेता हूँ। शाबाश शाबाश, इशारों इशारों में समझा के जा रहा हूँ। खुदावंद आलम चलो मैं अली के आने का सदका पैसे भी नहीं मांगता, मैं जमीनें भी नहीं मांगता, खुदावंद आलम मुझे जन्नत तो दे दे। अली के आने का सदका जन्नत दे दे, यकीन नमाज आएगी। अली के आने का सदका जन्नत मांगने वाला, अगर जन्नत ही अली का सदका मांगनी थी तो कम अज कम मेरे रसूल की जबान पर तो गौर कर लेता, जन्नत तो मां के कदमों के नीचे पड़ी है। बहुत शुक्रिया मेहरबानी फादर को, शुक्र गुजार हूँ यार आपके, मैं यार समाज का शुक्र गुजार हूँ। खुदा मत आलम मुझे समझ नहीं आई, अब मैं जो मांगता हूँ वो ना दे, जो तू देना चाहते हो दे। आवाज आएगी फिर दुआ पर आओ मेरे।